हरिकृष्णः श्रीमद्भागवतं केन्टोमन् चाप्टर् नम्बर् सेवेन् वर्ज नम्बर् एय्टीन् तमा पतन्तां सविलक्ष्यदूरात् कोमारहोद्विग्नमाना रथिना पराद्रवत् प्राणपरीप्सुरुव्या यावत्कमरुद्रभयाद्यथा कः तन्तं सविलक्ष्यदुरात् कुमारहोद्विग्नमना रथेन पराद्रवत्प्राणपरीप्सुरुव्या

यावत था कह अनुवाद राजकुमारों का हत्यारा अश्वत्थामा अर्जुन को दूर से ही अपनी ओर तेजी से आते देख अपने रथ पर सवार होकर डर के मारे अपनी जान बचाने के लिए उसी तरह भागा जिस प्रकार शिवजी के भय से ब्रह्मा जी भागे थे